بسم الله الرحمن الرحيم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا وہ جو چاہے تو قطرہ قطرہ سمندر کر دے وہ جو چاہے تو قطرہ قطرہ سمندر کر دے وہ جو چاہے تو یتیموں کو پیغمبر کر دے وہ جو چاہے تو قطرہ قطرہ سمندر کر دے وہ جو چاہے تو یتیموں کو پیغمبر کر دے اور کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در دے میرے اللہ تیری مرضی تجھ در چاہے ادھر کر دے ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس و اطہر واسطے ہے اور درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء میرے اور تساں دے پیرو مرشد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ تے انتہائی عزت ادب احترام دے لائق بزرگو دوستو عزیز بھائیو سماعت فرمانے والی پردہ نشین اسلامی روحانی ماؤ اور بہنوں دعا ہے کہ اللہ پاک ساڑی اج دی حاضری نو اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے اور اج دا اے فریضہ ادا کرنے نو اللہ پاک ساڑے ساریاں واسطے دنیا آخرت اندر نجات کامیابی عزت دا باعث بنائے اج دے خطبہ جمعۃ المبارک اندر جو موضوع جو عنوان بیان کیتا جانا ہے او ہے شان رب العالمین میرے پیارے بھائیو اللہ پاک بہت بڑیاں شاناں والا ہے بہت بڑیاں عظمتاں والا ہے میرے اور تہاڈے محبوب پیغمبر علیہ الصلات والسلام نے فرمایا ایک بہت بڑا جنگل ہووے اس جنگل دے اندر ایک انگوٹھی پئی ہووے فرمایا تسی دسو اس جنگل دے مقابلے اندر اتنی بڑی زمین دے مقابلے اندر چھوٹی جی انگوٹھی دی کیا حیثیت ہے صحابہ اکرام نے عرض کیتی حضور کوئی حیثیت نہیں اس انگوٹھی دی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ رب سونے دے سامنے اے ساری کائنات ساری دنیا انجی اے جی میں جنگل دے اندر ایک چھوٹی جی انگوٹھی پئی ہوئی ہے میرے پیارے بھائیو اللہ پاک دی عظمت نو سمجھن واسطے اے ایک بات ہی کافی ہے کہ اللہ پاک نے ساڑے بابا جی آدم نو کیویں پیدا فرمایا بغیر باپ توں اور بغیر ماں توں جناب آدم نو اللہ پاک نے
मां बाप तू बगैर पैदा करके दसिया ओए लोको मैं रब बड़ी अजमत वाला हां, मैं रब बड़ी शान वाला हां। दुनिया ते रहंदिया होया असी कोई चीज इस तरह हवा विच मुअल्लक नहीं कर सकते बगैर किसी सहारे दे। अल्लाह पाक ने इतने बड़े आसमान बगैर सहारे दे इस तरह ठहरा के मुकर्रर करके मुअल्लक करके दस दिता है लोगो मैं रब्बुल आलमीन बड़ी शान वाला हाँ, मैं रब्बुल आलमीन बड़ी अजमत वाला हाँ। अल्लाह वल्ला अल्लाह हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम पैदा हुए सैयदा मरियम दे घर तशरीफ ले आए, सैयदा मरियम दी गोद अंदर तशरीफ ले आए ते बगैर बाप तू दुनिया ते तशरीफ ले आए। अल्लाह पाक ने सैयदा मरियम नू बगैर खावन तू बेटा अता करके दस दिता ओए लोको मैं रब बड़ी शान वाला हाँ, मैं रब बड़ी अजमत वाला हाँ। मेरी अजमत नू समझो, मेरी शान नू समझो, मेरी ताकत नू समझो। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। तो आइए जरा अल्लाह दियां शाना दे आज तज़करे करिए ताकि असी अल्लाह पाक दियां शाना सुन के ते ओदी फरमा बरदारी करन वाले बन जाइए, ओदियां ना फरमानियां तू बाज आ जाइए। साढ़े दिल दे अंदर उस अल्लाह दा सही तआरुफ ओ बैठ जावे। सब तो पहले मैं ये दसना चाहना कि जेड़ा बंदा अल्लाह दी शान नाल मुहब्बत करदा है उस बंदे दी की शान हुंदी है। अल्लाह अल्लाह इस वास्ते अल्लाह दी शान नाल मुहब्बत करो। अल्लाह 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 मेरे और तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे महबूब पैगंबर ने सहाबा किराम दी एक जमात नू रवाना कीता। उस जमात दे अंदर मेरे महबूब पैगंबर ने अपने एक सहाबी नू उस जमात दा इमाम मुकर्रर कर दिता है। हुण गौर करना गल बड़ी प्यारी आ गई, अल्लाह दियां शाना वाली गल आ गई। तवज्जो करे अजे मेरे महबूब पैगंबर दा सहाबी इमाम मुकर्रर हो गया। जदों भी नमाज दा वक्त हुंदे ते सहाबा नू नमाज पढ़ाउंदा ए ते जड़ियां जहरी नमाजा ने फजर ते मगरब ते ईशा इन्हां दे अंदर इमाम उच्ची किरात करदा ए ते इमाम साहब ने पता की करना, जदों भी कुरान दी तिलावत करनी, जदों भी किरात करनी, पहले सूरत इखलास दी तिलावत करनी ते फिर बाद अंदर कुरान पाक विच्चों किसे होर जगह तो तिलावत करनी। सहाबा किराम ने मना किया, यार इंज ना कर या कर। ए इमाम साहब कहंदे ने मैं ते इंजी करना है, अगर तुहाडा दिल करदा ते मेरे पिछे नमाज पढ़ लो, दिल करदा ते मेरे पिछे नमाज ना पढ़ो। तवज्जो करिया जे मैं गल मुख्तसर करा। ए जदों काफिला वापस आया सहाबे किराम ने इस सहाबी दी नबी पाक नू शिकायत लाइए। अर्ज करदे ने सोहणियो जिहड़ा तुसी इमाम मुकर्रर कीता है इन्हां ने ते ए जनाबे वाला अजीब रवैया अपना लिया से। हर रकत दे अंदर जदों भी कुरान पढ़ते सन पहले सूरत इखलास पढ़ते सन, कुल हुवल्लाहु अहद पहले ए सूरत पढ़ते सन। मेरे महबूब पैगंबर ने ना अपने उस मुकर्रर किए हुए सहाबी नू अपने कोल बुलाया ते मेरे महबूब पैगंबर फरमाते ने ऐ मेरे सहाबे दस ना तू इंज क्यों करदा से कि रात शुरू करन तू पहले कुरान पढ़न तू पहले तू हर हाल दे अंदर सूरत इखलास जरूर पढ़दा से। इहदे अंदर वजह की है, तवज्जो करे अजे ते मेरे तेरे महबूब पैगंबर दा सहाबी पता की आंदा है। आंदा सोणियो ए सूरत मैं तां पढ़दा सा हर रकात दे अंदर क्योंकि इस सूरत दे अंदर रब दियां शाना ने ते मैनू रब दियां शाना नल बड़ा प्यार है, मैनू रब दे तारफ नल बड़ी मुहब्बत है, मैनू रब दियां शाना बड़िया चंगियां लगदियां ने, मैनू रब दियां अजमतां बड़िया चंगियां लगदियां ने। ते मेरे तेरे महबूब पैगंबर ने पता की फरमाया, मेरे नबी पाक ने फरमाया ऐ मेरे सहाबी जे तेनू रब दियां शाना नल प्यारे ते मैं मुहम्मद कहना रब नू तेरे नल प्यारे।
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जड़ा रब दियां शाना नल प्यार कर दें अल्लाह ओदे नल प्यार कर दें अल्लाह ओदे नल मुहब्बत कर दें रब दियां शाना नू समझो। अल्लाह पाक ने अपने कुराने पाक दी इब्तदा अंदरे अल्लाह पाक ने अपने कुराने पाक दे शुरू अंदरे अपनी शाना दा तस्करा फरमा छड़े आए फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। इस वास्ते मैं अर्ज करदा हुन्ना अपने वीरां नूं भाईयां नूं और जितनी भी नमाज आपां पढ़दे आ ना इस नमाज दा तर्जमा जरूर सीखो। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह तुहानूं पता चले जदों असीं सूरत फातिहा नमाज दे अंदर पढ़दे हां ते असीं रब दीआं किन्नीआं तारीफां करने आं असीं रब दीआं शानां दा किवें इजहार करने आं। अल्लाहु अल्लाह रब सोहणे ने अपने कुरान पाक दे अंदर शुरू अंदर अल्लाह पाक ने अपनियां तारीफां दा आगाज कर दिता है फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह फरमांदे ने कायनात दे रहण वालेओ ए सारियां तारीफां मैं अल्लाह वास्ते ने सारियां वडियाईयां मैं अल्लाह वास्ते ने सारियां बजुर्गियां मैं अल्लाह वास्ते ने ए सारियां तमहीदां मैं अल्लाह वास्ते ने सारियां सनावां मैं अल्लाह वास्ते ने क्यों रब्बिल आलमीन मैं रब ने मैं अल्लाह ने सारे जहाना नूं पालिया है अल्लाहु अल्लाह सारे जहाना दा मैं रब वां इस वास्ते सारियां तारीफां मैं रब नूं फबदियां ने फरमाया अर्रहमानिर्रहीम मैं बड़ा मेहरबान मैं बड़ा रहम करन वाला वां फरमाया मालिक यौमिद्दीन ओए कायनात दे रहण वालेओ जिवें इस जहान दा मालिक मैं अल्लाह वां एवें कल कियामत वाले दिन दा भी मालिक मैं अल्लाह ही होवांगा। अल्लाह दियां शाना अल्लाह दियां अजमतां अल्लाह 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 जे हाले भी समझ नहीं आए अगे चलिए ना। अल्लाह पाक ने अपने कुरान पाक अंदर एक ऐसी ऐत नाजल की जिस ऐत नूं कुरान दियां सारियां ऐतां उत्ते रब ने सरदारी नसीब कर छड़ी। अल्लाहु अल्लाह मैं पूछना चाहना उलमाए किराम कोलो पुछो मैं दसना चाहना उलमाए किराम कोलो पुछो ये जड़ी ऐत ना कुरान दियां सारियां ऐतां दी सरदार है ये अल्लाह पाक ने इस ऐत नू इन्नी सरदारी क्यों दित्ती है। अल्लाहु अल्लाह उलमाए किराम कहणगे ये ऐतल कुरसी सारियां ऐतां दी सरदार तां बन गई है क्योंकि इस ऐत दे अंदर रब ने अपनियां शानां दा तज़किरा कीता है रब ने अपनी अजमत का तज़किरा किया है फरमाया अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ मन अल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा वसिया कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम।
अल्लाह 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 गौर करना तवज्जो करना इहदे अंदर अल्लाह पाक ने दस्या कायनात दे रहना लियो मैं रब सारी कायनात दा इलाह वां मैं हमेशा तो जिंदा वां मैं हमेशा जिंदा रहांगा मैं हमेशा तो कायम आं मैं हमेशा कायम रहांगा ओ कायनात दे रहना लियो मैं रब नू नींद की मैं रब नू ऊंग भी आउंदी मैं अल्लाह नू ऊंग भी नहीं आउंदी अल्लाह अल्लाह ए गल बड़ी प्यारी आ गई है अल्लाह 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 एक दिन हजरत मूसा आंदे ने अल्लाह सोनिया तैनू नींद क्यों नहीं आउंदी ते अल्लाह पाक ने फरमाया ऐ मेरे सोने मूसा हाथ अंदर दो जनाबे वाला शीशे दे गिलास पकड़ ले हाथ अंदर शीशे दे गिलास पकड़ ले ते खड़ा हो जा सोना सोना नहीं अल्लाह अल्लाह हजरत मूसा ने हाथ अंदर इस तरह दो गिलास पकड़ लेने ते इंज खड़े हो गए ने अल्लाह अल्लाह एक दिन जनाबे वाला जिस वेले गुजरे आए ना आखर थकावट होई है ना इंज करके ठंडियां ठंडियां हवावां ने जिस वेले जनाबे मूसा दे बदन नू बोसे दिते ने हजरत मूसा नू नींद आनी शुरू हो गई जदों नींद आनी शुरू हो गई है इंज करके हत्था नाल हाथ वजे ने एक गिलास एक दूसरे दे अंदर वजे ने टकराए ने ते गिलास टुट गए ने अल्लाह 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 पाक ने वही कीती है मेरे सोने मूसा ए तू थोड़ी देर वास्ते सो गया है ते गिलास चकना चूर हो गए ने अगर मैं रब सो जावा ते कायनात दियां रखवालियां कौन करेगा ए कायनात दा निजाम सारा दरहम बरहम हो जाएगा अल्लाह अल्लाह फरमाया अल्लाह खुद सीना तू वाला नौ अल्लाह फरमांदे ने कायनात और इत्थे गल बड़ी एक प्यारी आ गई तुहाडे ज़हन दे अंदर नुक्ता शायद ना होवे कदी शायद ना सोचिया होवे लेकिन अज जनाबे वाला मैं एक गल कर देना चाहना अल्लाह वल्ला अल्लाह अज जनाबे वाला सारियां मखलूकां नू नींद आ जांदी है रब ने सारियां मखलूकां वास्ते नींद रखी हुई है तवज्जो करिया जे आ इंसान बैठा बैठा अगर सो जावे ना ते नींद आउण दे नाल ए बह सकदा हाँ जी अपने आप का तवाजन बरकरार रख सकता अल्लाह अल्लाह ये बंदा जो सौंदे ते लेट के सौंदे बह के अगर सोवे ते डोल जांदा है मैं कुर्बान जावा ए ओ होई रब्बे जिन्हें परिंदियां दी नींद किवें बनाई है ये छोटियां छोटियां बरीक बरीक टहनियां दे उत्ते ये परिंदे नींद पूरी करदे ने ते बैठ के अल्लाह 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 ये परिंदियां नू ये बैठ के जिस वेले सो जांदे ने इन्हां नू कैम कौन रखदा है ए केड़ी जात है जिहड़ी परिंदियां नू डिगण नहीं देंदी मनना पवेगा ए अल्लाह दी जात है अल्लाह अल्लाह ए ओ अल्लाह दी जात है जिहड़ा अल्लाह खुद सौंदा खुद नहीं सौंदा फरमाया अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस्समावाति वमा फिल अर्ज मन ज़ल्लज़ी यश्फ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यालमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फ़हुम वला يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
अल्लाह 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 गौर करना तवज्जो करना। अल्लाह फरमांदे ने सारी कायनात दी मैं रखवाली पिया करदा और ये सारी कायनात दी रखवाली मैनू थका नहीं सकदे। ये सारी कायनात दियां हिफाजतां करना ये अमल मैनू जरा भी थकावट देंदा नहीं देंदा। अल्लाह वाला ये है अल्लाह दियां शाना। अल्लाह वाला एक दूसरे मुकाम ते अल्लाह पाक ने पता की फरमाया, फरमाया कुल तुखफु माफी सुदूरिकुम औ तुबदुहु यालम्हुल्ला। ए सूरत आले इमरान है ते सूरत आले इमरान दी ऐत नंबर 29 है। अल्लाह फरमांदे ने ऐ मेरे बंदेओ तुसी दिल दे अंदर सोच भी सोच दे ओ ते तुहाडे दिल दे अंदर पैदा होने वाली सोच नूं भी मैं रब फौरन जान लैंदा वा। अल्लाह पाक दी शान। अल्लाह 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 दुआ करो अल्लाह पाक सानू सारेयानू अपने ही दर दा नौकर बना के रखे। अल्लाह अल्लाह और अल्लाह सानू अपनी अजमत ते अपनी शान दी पहचान नसीब फरमाए। गौर करना तवज्जो करना मेरे अल्लाह मेरे मौला तेरा सानी न पाया ए दिला दे राज तू जाने ए विच कुरान आया ए तपन लग पे जदों धरती फजल दिया बारशां पावे तपन लग पे जदों धरती फजल दिया बारशां पावे उगा के फुल फलवाड़ी उगा के फुल फलवाड़ी जमीनानू सजाया ए मेरे अल्लाह मेरे मौला तेरा सानी न पाया ए साडे आराम दी खातिर अल्लाह रातां बना छड़िया सारे कम कार करने नो मौला दिन नो चढ़ाया ए सारे कम कार करने नो मौला दिन नो चढ़ाया ए किते दिया किते पुत्र किते दोवें दिती जामे कई रो रो के रे मंग दे पुत्र एक नाया ताया कई रो रो। और जड़ी हुण गल करन लगा ना खुदा दी कसम सुन के तड़प जाओगे तुसी इंशाल्लाह। अल्लाह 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 कई रो रो के रे मंग दे पुत्र इक ना आया। और तवज्जो करिया जे के सारिया ने मतां दे के नहीं एहसान जित लाए इमाम मुल अंबिया देके बड़ा एहसान जिताया इमामुल अंबिया देके बड़ा एहसान जिताया ए गुना तूने किया बदले अल्लाह नजरे करम करके इना आसाय उम्मीदां ते झोलीनों में फैलाया ए या अल्लाह सानू सारिया नू ही माफ कर। या अल्लाह तू बड़ी शान वाला है या अल्लाह तू बड़ी अजमत वाला है या अल्लाह तू बड़ी इज्जत वाला है। अल्लाह तेनू तेरी इज्जत का वास्ता या अल्लाह सानू सारिया नू माफ फरमा दे। उच्ची आमीन कह दे। अल्लाह अल्लाह गौर करना तवज्जो करना अल्लाह दियां शाना। मेरे और तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मेरे महबूब पैगंबर ते नाजल होने वाला रब दा कुरान सच्चा हो मियां रब दा कुरान सच्चा फरमाया आलम नज अल्लाहु ऐनैन वलिसान व शफतैन व हदैनाहु नजदैन अल्लाह किनिया शाना वाला है अल्लाह दिया कारीगरियाँ तू पता चलेगा अल्लाह किनिया शाना वाला है अल्लाह पाक दिया कुदरतां तू पता चलेगा अल्लाह फरमांदे ने आलम नज अल्लाह ऐनैन कैनात रहना ले ओ तुसी गौर नहीं कर दे मैं रब ने तुहानू किवें गोल गोल अखां दे दित्तियां ने फरमाया वाली सानू व शफतैन मैं रब सोने ने तुहानू सुबहान दित्ती है ते दो होंठ भी दित्ते ने अल्लाह अल्लाह इत्थे बड़ा प्यारा नुकता आ गया जिस वेले बंदा कोई चीज़ खांदा है ना अल्लाह अल्लाह रोटी खांदा है गोश्त खांदा है अल्लाह अल्लाह कोई भी जनाबे वाला चीज़ खांदा है फल खांदा है जड़ी चीज़ भी दंदा थले आ जांदी है वो चीज़ बचदी नहीं बचदी लेकिन जुबान बिल्कुल करीबी है ये कदी दंदा दे थले आके जख्मी नहीं हुंदी अल्लाह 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 ए जुबान नू दंदा दे हमलियां कोलों बचाउण वाला कौन है अल्लाह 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 पाक दियां शाना समझो फरमाया आलम नज अल्लाह ऐनैन वलिसानहू व शफतैन अल्लाह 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 गौर करना तवज्जो करना अल्लाह पाक ने इस कदर सानू नेमता अता कीतियां ने अल्लाह फरमांदे ने व इन ताउद्दु निअमत अल्लाहि ला तुखसू अल्लाह फरमांदे ने तुसी मेरियां नेमतां दा शुमार नहीं कर सकदे अल्लाह अल्लाह ये जरा मैं एक होर अंदाज नाल तुहानू अल्लाह दियां शानां अल्लाह दा तारुफ अल्लाह दी पहचान करवावां तीसरा पारा रब दे कुरान ने एक बड़ा प्यारा वाकया बयान कीता है अल्लाह फरमांदे ने एक मेरा नेक बंदा मुफस्सरीन ने लिखिया है कि वह हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सन अल्लाह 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 दे नबी हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी सवारी दे उत्ते सवार ने खान पीन दा समान नाल रखिया होया है ते रब दे दीन वास्ते सफर पे करदे ने सफर करदियां करदियां एक ऐसी बस्ती दे कोलो गजर गुजर होया जिहड़ी बस्ती बिल्कुल वीरान हो चुकी सी जिहड़ी बस्ती बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुकी सी ते अल्लाह दे नबी जनाबे उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आंदे ने अल्लाह सोणिया उजड़ियां बस्तियां नू आबाद कौन करेगा मैं कुर्बान जावां रब सोना फरमांदा है मैं आसमाना तू रब ने प्रोग्राम बना लिया कि अपने सोने बंदे नू ए मसला समझाउणा है ते एवें नहीं समझाउणा या अल्लाह फिर तू किवें समझाया अपने सोने उज़ैर नू अल्लाह अल्लाह रब दा कुरान सच्चा हो मियां रब दा कुरान सच्चा अल्लाह फरमांदे ने असां जनाबे उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उत्ते मौत वाके कर दित्ती और किन्नी देर जनाबे उज़ैर अलैहिस्सलाम मौत दे मुंह अंदर रहे ने एक कुरान दा फैसला है एक साल नहीं दो साल नहीं तीन साल नहीं चार साल नहीं बल्कि पूरे सौ साल हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे उत्ते मौत वारद रही है सौ साल तो बाद रब ने हुक्म दिता है ओ मेरे उज़ैर मैं रब दे हुक्म नल जिंदा हो जा अल्लाह अल्लाह कहना दे रहना ले ओ मुर्दियां नू जिंदा करन वाला कौन है अल्लाह पाक ने जिस वेले हुक्म दिता है हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फौरन उठ के बह जांदे ने ते अल्लाह पाक ने पूछा उज़ैर दस ना किन्नी देर सुता रहा है ते हजरत उज़ैर आंदे ने अल्लाह सोणिया मैं एक दिन सुता होवांगा या एक दिन तू भी कुछ थोड़ा हिस्सा सुता होवांगा ते अल्लाह पाक ने फरमाया है मेरे उज़ैर ऐ जरा अपनी सवारी वल्ले ते वेखना जिस वेले हजरत
हजरत उज़ैर ने अपनी सवारी वल्ले वेखिया, अल्लाहु अल्लाह ए हजरत उज़ैर दी सवारी दियां हड्डियां बुसीदा होईयां पईयां ने। ते रब ने आख्या मेरे उज़ैर, मैं रब दा हुक्म लैके, मैं रब दा नाम लैके अपनी सवारी नू भला आवाज ते मारना। जनाबे उज़ैर ने जिस वेले अपनी सवारी नू आवाज मारीए, रब दे हुक्म नल सवारी जिंदा हो के जनाबे उज़ैर दे सामने खड़ी हो जांदी है। अल्लाहु अल्लाह। ते रब दी कुदरत वेखो, जेड़ा हजरत उज़ैर दा खाना सी ना, ओ बिल्कुल उंजी सही सलामत जिवें पहले दिन दा खाना हुंदा है। ए कारीगरियां कितियां ने, ए रब सोने दियां कुदरतां ने, ए शाना रब सोने दियां ने। अल्लाहु अल्लाह। मालिका तेरियां ने सब मेहरबानियां, उची कह दियो, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, मौला तेरे शान निराले, नबी वली सब तेरे सवाले, मौला तेरे शान निराले, नबी वली सब तेरे सवाले, जेड़ा तेरे दर ते आवे मोड़े ना कदी ओनो खाले, जेड़ा तेरे दर ते आवे मोड़े ना कदी ओनो खाले, होर किसे दर जाना नहीं हो। अल्लाह होर किसे दर जाना नहीं हो, अल्लाह होर किसे दर जाना नहीं हो, खैरा तू ही पानिया, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, दिल दे अंदर बड़ियां चावा मौला जल्दी मक्के जावा। या अल्लाह सानू सारिया नू मक्का मदीना दिखा दे, दिल दे मक्का भी, बैतुल्ला भी, मस्जिद नबवी भी, ये भी अल्लाह पाक दी इज्जत दियां निशानियां ने, ओदियां कुदरतां दियां निशानियां ने। अल्लाहु अल्लाह। दिल दे अंदर बड़ियां चावां मौला जल्दी मक्के जावां, मक्के जाके हरम दे अंदर काबे दे मैं चक्कर लावां, मक्के जाके काबे दे अंदर, मक्के जाके हरम दे अंदर काबे दे मैं चक्कर लावां, मुल्तज़िम नल सीना लाके रो रो तैनू हाल सुनावां, मुल्तज़िम नल सीना लाके रो रो तैनू हाल सुनावां, रज रज पीवां जम जम, रज रज पीवां जम जम, प्यासा ने बुझानिया, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानियां, मालिका तेरिया ने सब मेहरबानी। और बड़ा प्यारा जुमला आ गया, मौला तेरे शान वेखा झुक दे कुल जहान वेखा, मौला तेरी शान वेखा झुक दे कुल जहान वेखा, जेड़े तेरे दीन लई मर गए, जेड़े तेरे दीन लई मर गए, जेड़े तेरे दीन दिखा दे सिद्दीक उमर उस्मान नू वेखा, जेड़े तेरे दीन दिखा दिम सिद्दीक अली उस्मान नू देखा, जेड़े तेरे दीन दिखा दम सिद्दीक अली उस्मान नू वेखा, शान नबी दियां बीवियां दी, शान नबी दी बीवियां दी तेरे पाक कुरान च वेखा, मोमिना दियां मां माने ओ, मोमिना दियां मावां ने ओ, ते जन्नत दियां राणियां,
ਮਾਲਕਾ ਤੇਰੀਆਂ ਨੇ ਸਭ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਗੌਰ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਇਹ 30ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਤੇ 30ਵੇਂ ਪਾਰੇ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਸੂਰਤ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਵਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਲਮ ਨਜ ਅਲਿਲ ਅਰਜ਼ਮੀ ਖਾਦਾ ਵਲ ਜਿਬਾਲਾ ਔਤਾਦਾ وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਕੁਦਰਤਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਵਿਛਾਉਣਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਅਲਮ ਨਜ ਅਲਿਲ ਅਰਜ਼ਮੀ ਕਾਦਾ ਵਲ ਜਿਬਾਲਾ ਔਤਾਦਾ, ਪਹਾੜਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮੇਖਾਂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਵਲ ਜਿਬਾਲਾ ਔਤਾਦਾ ਵਬਨੈਨਾ ਫੌਕਕੁਮ ਸਭ ਅਨਸ਼ਦਾਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਵੇਂ 7 ਅਸਮਾਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਵਬ ਨਹੀਂ ਨਾ ਫੌਕਾ ਕੁਮ ਸਭ ਅਨਸ਼ਦਾ ਦਊਂ ਵਜਾ ਅਲਨਾ ਸਿਰਾ ਜਾਊਂ ਵਖਾ ਜਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਗੌਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰੋਸ਼ਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਵਜਾ ਅਲਨਾ ਸਿਰਾ ਜਾਊਂ ਵਖਾ ਜਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਜੇ ਹਾਲੇ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਮ ਤੋਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ। ਇਹ 3 ਐਤਾਂ ਨੇ ਔਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਕਸਮ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਬੰਦਾ ਇਹ 3 ਐਤਾਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਰਵੇ, ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਰਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ 3 ਐਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬੜੀ ਅਸਮਤ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਜ਼ੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹੁ ਆਲਿਮੁਲ ਗੈਬਿ ਵਸ਼ਹਾਦਾ ਹੋ ਰਹਿਮਾਨੁਰ ਰਹੀਮ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਜ਼ੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹੁ ਅਲ ਮਲਿਕੁਲ ਕੁਦੂਸ ਸਲਾਮੁਲ ਮੁਮਿਨੁਲ ਮੁਹੈਮਿਨੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ੁਲ ਜੱਬਾਰੁਲ ਮੁਤਕੱਬਿਰ ਸੁਬਹਾਨੱਲਾਹਿ ਅੰਮਾ ਯੁਸ਼ਰਿਕੂਨ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁਲ ਖਾਲਿਕੁਲ ਬਾਰਿਉਲ ਮੁਸੱਵਿਰੁ ਲਹੁਲ ਅਸਮਾਉਲ ਹੁਸਨਾ ਯੁਸੱਬਿਹੁ ਲਹੁ ਮਾ ਫਿਸ ਸਮਾਵਾਤਿ ਵਲ ਅਰਜ਼ ਵਹੁਵਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ੁਲ ਹਕੀਮ। ਇਹ 3 ਐਤਾਂ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਪਹਿਲੀ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ 4 ਸ਼ਾਨਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਦੂਜੀ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ 10 ਸ਼ਾਨਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਤੀਜੀ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ 7 ਸ਼ਾਨਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਗੌਰ ਨਾਲ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲਾ ਸੁਣ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਬੜੇ ਇਖਤਸਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਜ਼ੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹੁ ਆਲਿਮੁਲ ਗੈਬਿ ਵਸ਼ਹਾਦਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਇਲਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਇਬਾਦਤ ਲਾਇਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਲਿਮੁਲ ਗੈਬਿ ਵਸ਼ਹਾਦਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਾਹਰ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਵਾ ਤੇ ਬੋਲੋ ਗੈਬ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਏ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵਰਰਹਿਮਾਨੁਰ ਰਹੀਮ ਮੈਂ ਰਹਿਮਾਨ ਵੀ ਆਂ ਮੈਂ ਰਹੀਮ ਵੀ ਆਂ। ਇਹ 4 ਸ਼ਾਨਾ ਪਹਿਲੀ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਐਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ 10 ਸ਼ਾਨਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਜ਼ੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮਾਬੂਦ, ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਜਦੇ ਦੇ ਲਾਇਕ ਬੰਦਿਆ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮਖਲੂਕਾਂ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਹੋਵੇ, ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰ ਖੁਰਾਕ ਵੱਲੇ ਖਾਣੇ ਵੱਲੇ ਚੁਕਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਜਿਤਨੀਆਂ ਵੀ ਮਖਲੂਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਖਾਣੇ ਵੱਲੇ ਚੁਕਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ,
अल्लाह ने तेरी बनावट इंज दी बनाई है कि तेनू सिर खाने वाले नहीं झुकाना पैंदा, बल्कि खाना खुद चल के तेरे मुंह दे करीब आ जांदा है। हाँ जी, अल्लाह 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 गौर करना, तवज्जो करना। फरमाया हो अल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हु। अल्लाह फरमांदे ने मेरे तो इलावा होर कोई सजदे दे लायक है। और दूसरे नंबर ते फरमाया अल मालिक, मैं अल्लाह बादशाह वा। अल मालिक अल्लाह बादशाह है। फरमाया अल मालिकुल कुद्दूस, अल्लाह पाके अस्सलाम, अल्लाह सलामती वाला है। अल मोमिन अल्लाह ईमान देन वाला है। अल मुहैमिन अल्लाह निगेबानियां करन वाला है। अल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर, अल्लाह गालबी है, अल्लाह जबरदस्त हुक्मरान भी है। अल मुतकब्बिर ते तकब्बुर फबदाए, ते कल्ले रब नू फबदाए। अल्लाह तो इलावा होर किसे नू तकब्बुर नहीं फबदा। अल्लाह हु अल्लाह, फरमाया हो अल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्लाहु, अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर, सुबहानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। अल्लाह फरमांदे ने मैं रब पाकां, मैं रब पाकां, मैं हर किस्म दे शिरक तो पाकां। अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा भी तुसी मेरे नाल कोई शरीक बनाओगे, मैं रब उस शरीक तो पाकां। मैं हर किस्म दे साजी तो पाकां, मैं हर किस्म दे नकस तो पाकां, मैं हर किस्म दे ऐब तो पाकां, मैं भुलण तो पाकां, मैं ऊंग तो पाकां, मैं नींद तो गाब पाकां, मैं औलाद तो पाकां, मैं बीवी तू पाकां। अल्लाह अल्लाह, मैं बच्चियां तू पाकां, मैं माँ बाप तू पाकां। क्यों? वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, क्योंकि अव्वल है ही मैं और आखिर भी अल्लाह फरमांदे ने आई मैं। अल्लाह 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 तवज्जो करे अजे, गौर करे अजे। अल्लाह अल्लाह, मैं समझना आखर दे अंदर मैं एक दो जनाबे वाला बिल्कुल सादियां सादियां गल्लां करके तुहानू मसला समझा देवां अल्लाह दी शान दे बारे। अल्लाह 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 गौर करना, तवज्जो करना, इधर मेरे वल वेख ले अजे। अल्लाह दी शान समझनी होवे, अल्लाह अल्लाह ऐ रब दा कुरान वेख लो। अल्लाह दा जनाबे वाला भेजिया होया कुरान है। इस कुरान बारे रब ने आखिया, फरमाया लौ अनज़लना हाज़ल कुराना अला जबलिल लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह। ओ कायनात रहना लियो, अगर मैं अपना कुरान पहाड़ा ते नाजल कर देंदा ते पहाड़ मैं रब दी हैबत नाल रेजा रेजा हो जांदे। मैं कुछ दसना चाहना वा, जामिया मस्जिद उमर दे गयूर नमाजिया अज रब दी शान दे बारे जिंदगी पहली बारी जुमले सुन के चला जाई। अल्लाह अल्लाह, अपना ईमान ताजा कर लवी। अल्लाह अल्लाह, अपने दामन की जीनत बना लवी। ओ लोको, अल्लाह दा कुरान अगर पहाड़ा ते आ जांदा, पहाड़ रेजा रेजा हो जांदे। जिस रब दा कुरान इनिया ताकतां वाला है, ओ अल्लाह आप किनिया ताकतां वाला होए। जिस अल्लाह दा कलाम इतना ताकत वाला है, अल्लाह अल्लाह। अल्लाह फरमांदे ने अगर पहाड़ां ते नाजल हो जांदा मेरा कुरान ते पहाड़, लारा आईता हो खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह व तिलकल अम्साल नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफक्करून। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। जे हाले भी गल समझ नहीं आई, मैं एक होर बड़ी सादा जी गल कर देवां। अल्लाह अल्लाह, ओ मियां, रब दी शान नू समझना होवे, रब दी अजमत नू समझना होवे। अल्लाह अल्लाह, मैं अर्ज करदा होना, रब दी शान नू वेखना होवे ते सोने मुहम्मद नू वेख लो।
आखो सल्लल्लाहो अलैहि वालिहि वसल्लम जिदा मुहम्मद दी शान वाला जिदा मुहम्मद दी अजमत वाला जिदा मुहम्मद ने मकाम वाला जिदा मुहम्मद ना सोना जिदा मुहम्मद ना प्यारा जिदा मुहम्मद ना उच्चा जिदा मुहम्मद ना लाडा जिना मुहम्मद ना कीमती है ओ रब आप किनिया शाना वाला होएगा। अल्लाह हु अल्लाह जिदे मुहम्मद दे तस्करे अल्लाह फरमांदे ने कायनात दे चप्पे चप्पे ते होणगे। अज़ान अंदर तस्करा मुहम्मद दा कुरान अंदर तस्करा मुहम्मद दा जुमे अंदर तस्करा मुहम्मद दा नमाज अंदर तस्करा मुहम्मद दा मस्जिद अंदर तस्करा मुहम्मद दा ओ मियां शमाल अंदर जनूब अंदर मशरक अंदर मगरब अंदर जमीन ते आसमाना ते तस्करे ने ते रब दे मुहम्मद दे। मैं दसना चाहना वा जिस रब दा मुहम्मद दे ना सोना है ओ रब आप किन्ना सोना होएगा। जिस रब दा मुहम्मद निशान वाला है ओ रब आप किन्नी शान वाला होएगा। आखो सल्लल्लाहो अलैहि वालिहि वसल्लम। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह गौर करना तवज्जो करना। मैं दसना चाहना रब बड़िया शाना वाला है जे समझ ना आवे ते सोने मुहम्मद नु वेख लिया करो। सल्लल्लाहो अलैहि व आलिहि वसल्लम। सरकार जिया सोना आया है ना आना है। हुण सारे आखो ना अगले पिछले सारे कह दियो। सरकार जिया सोना आया है ना आना है ना रब ने बनाया है ना रब ने बनाना है। सरकार जिया सोना सरकार जिया सोना अल्लाहु अल्लाह आया है ना आना है ना रब ने बनाया है ना रब ने बनाना है। उंगली नू हलाउंदा है ओ चन तोड़ विखाउंदा है। उंगली नू हलाउंदा है ओ चन तोड़ विखाउंदा है। आसमान चन सोना आका दा खिडौना है। आसमान दा चन सोना आका दा खिडौना है। सरकार जिया सोना आया है ना आना है। दिन हशर दे डोली ना ओ बन जानी है गल साडी। दिन हशर दे डोली ना बन जानी है गल साडी। जदों आका ने सानू जदों आका ने सानू उथे गल नाल लाउणा है। जदों आका ने सानू उथे गल नाल लाउणा है। सरकार जिया सोना आया है ना आना है ना रब ने बनाया है ना रब ने बनाउणा है। मैं गल करन लगा सां कि अगर नबी इतना प्यारा है मुहम्मद इतना प्यारा है सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ते मुहम्मद दा रब कितना प्यारा होएगा। लो फिर सुन लो पता चल जाए तुहानू। अल्लाहु अल्लाह सरकार सरकार जिया सोना आया है ना आना है। वो जी कर दाए मर जावा जिस दिन दा मैं सुनिया है। जी कर दाए मर जावा जिस दिन दा मैं सुनिया है। विच जन्नत दे रब सोने दीदार करौना है। विच जन्नत दे रब सोने दीदार करौना है। विच जन्नत या अल्लाह सानू सारिया नू उन्हां खुश नसीबा अंदर शामिल कर दे जिन्हां ने जन्नत अंदर तेरे नबी नाल मिल के तेरे चेहरे दे दीदार करने। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह गौर करना तवज्जो करना। गल दूर ना चली जाए। अल्लाह कौन है। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह दी शान की है। अल्लाह दा मुकाम की है। अल्लाह दियां इज्जतां की ने। अल्लाहु अल्लाह रब चावे ते बेमौसमे फल जनाबे मरियम नू पहुँचा देवे। रब चावे ते बगैर खावन तो सैयदा मरियम नू बेटा यता कर देवे। रब दियां शाना की ने। ओए कायनात दे रहना लियो रब चावे ते अल्लाह अपने नेक
नेक बंदियां असहाबे काफ नो 309 साल नींद दे देवे। अल्लाहु अल्लाह 309 साल अल्लाह दे वली सुते रहने ते जदों उठने ते एक दूजे को पुछदे ने यार आपां किन्नी देर सुते हां, ए कहण लगे असां एक दिन या दिन दा कुछ हिस्सा सुते हां। ते रब सोने ने आखिया मैं रब ने तुहानू 309 साल सुलाया है। ओए मियां 309 साल असहाबे काफ नू सुलाउन वाला कौन है? अल्लाह अल्लाह दियां शाना आसमाना तू बारिशां देन वाला कौन है? अल्लाह दियां शाना फिर वह बारिशां दा पानी जमीन ते आउंदा है ते जदों जमीन ते आउंदा पानी इक्को किस्म दा, उस पानी दा जायका इक्को किस्म दा, उस पानी दे जरिए अल्लाह फल मुख्तलिफ जमीन विचों निकाल दाए। किते सेब दा जनाबे वाला फल निकल रहा है, किते केले दा फल जमीन विचों निकल रहा है, किते माल्टे दा फल जमीन विचों निकल रहा है। इक्को पानी दे जरिए मुख्तलिफ फल जमीन विचों पैदा करन वाला बोलो कौन है? अल्लाह हु अल्लाह। फिर पानी इक्को किस्म दा, पानी इक्को किस्म दा, ते दरखत भी इक्को, ते उस दरखत दे उत्ते लगन वाले फल कुछ कौड़े कुछ मिठे ने। अल्लाह अल्लाह ए मियां कुदरतां दिखाउण वाला कौन है? अल्लाह ए फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। रब दा कुरान सच्चा हो मियां, रब दा कुरान सच्चा। अल्लाह फरमांदे ने ओए खतीबा ते वाइजा तू मेरी शान किवें कमा हको हु बयान कर सकेगा? अल्लाह ने अपने कुराने पाक अंदर फैसला फरमा दिता है। अल्लाह फरमांदे ने जितना भी जमीन अंदर पानी है ये सारा पानी स्याही बन जाए, जितने भी जमीन अंदर दरखत ने ये सारे दरखतों दियां कलमा बना लिया जान। अल्लाह हु अल्लाह। और मेरी तारीफ लिख